अगर किसी बच्चे को काली खांसी की प्रॉब्लम है तो उसे ट्रीट करने के लिए मतलब उसकी चिकित्सा के लिए जो घरेलू उपाय है वो ये है। दही 2 चम्मच, चीनी 1 चम्मच और काली मिर्च का चूर्ण 6 ग्रेन मिलाकर बच्चे को चाटने के लिए देना चाहिए, स्पेशली चाटने के लिए देना चाहिए। काली खांसी की प्रॉब्लम है, इसका जो सेकंड उपाय है मतलब सेकंड होम रेमेडी वो ये है। अगर आप गांव साइड में रहते हैं तो आपको इजीली काली बकरी का दूध मिल सकता है। जो काली बकरी होती है उसका दूध 100 ग्राम से 250 ग्राम तक 2 सप्ताह तक रेगुलर पीने से काली खांसी ठीक हो जाती है।